गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। आई एम क्रिश। सो गाइस, आज मैं अनबॉक्सिंग करने वाली हूँ अक्टूबर मंथ फैब बैग। ये है एक मंथली ब्यूटी सब्सक्रिप्शन बॉक्स एंड गाइस इस मंथ के फैब बैग की प्राइस है 599 एंड इसमें बहुत ही ज्यादा एक इंटरेस्टिंग थिंग है। हर बार का फैब बैग बहुत ही ज्यादा माइंड ब्लोइंग होता है, बट इस बार का फैब बैग बहुत ही ज्यादा माइंड ब्लोइंग है बिकॉज इसमें आपको मिल रही है 10 लिपस्टिक। 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 लिपस्टिक आपको मिल रही है। मतलब आप सोच सकते हो अगर आप बहुत ही ज्यादा मल्टीटास्किंग मतलब बहुत ही ज्यादा मल्टी टैलेंटेड हो मतलब मेकअप करने में एंड आपको चाहिए मुझे अलग अलग शेड्स की मैं लिपस्टिक नहीं जो है कैरी नहीं कर सकती, अपन खरीद भी नहीं सकते हैं। इतनी सारी लिपस्टिक कौन खरीदता है एक बार में एंड बहुत ज्यादा जो है अपने कलर्स क्रिएट करते हैं, तो इसके लिए बेस्ट बैग है गाइस। बेस्ट बैग है एंड लिपस्टिक है मिनी लिपस्टिक, तो आप अपने बैग में भी आसानी से जो है कैरी करके लेके जा सकते हो। कुछ भी हैवी नहीं होने वाला है। मैं बहुत ज्यादा एक्साइटमेंट में कुछ ज्यादा ही बोल रही हूँ बिकॉज 10 लिपस्टिक के बारे में सुन के कोई भी लड़की पागल ही हो जाएगी। सो मेरे को ये बैग बहुत टाइम से जल्दी चाहिए था, बट ये मुझे बैग थोड़ा लेट रिसीव हुआ है। फिर भी कोई बात नहीं, लिपस्टिक के लिए तो मैं थोड़ा लेट क्या महीना भर भी रुक सकती थी। एंड चलिए फिर अनबॉक्सिंग करते हैं इस मंथ के बैग की। सो गाइस दिस इज द बैग एंड ये है अक्टूबर मंथ फैब बैग है, तो उसमें आपको एक पाउच तो रिसीव होना ही है एंड दिस इज द बैग पाउच। इसमें आप मेकअप कैरी कर सकते हैं अपना एंड ये बहुत ही ज्यादा मुझे इस बार का बैग अच्छा लगा है। बहुत ही ज़िगज़ैग काइंड ऑफ है एंड इसका मुझे जो है अंदर भी अच्छा लग रहा है, कुशन टाइप है कुछ एंड आपका जो भी सामान होगा वो कभी भी डैमेज नहीं होने वाला है। इसकी जिप भी बहुत अच्छी है एंड आई लाइक द बैग एंड ये हमारा बैग है। सो गाइस मुझे सेकंड चीज मिली है, ये कार्ड्स मुझे रिसीव हुए हैं फैब बैग में एंड इसमें है रिन्यूअल ऑफर 10% ऑफ का कार्ड मिला है फर्स्ट मुझे। सो गाइस नेक्स्ट कार्ड है ये इन माय फैब बैग कॉन्टेस्ट, ये हमारा सेकंड कार्ड है एंड जो थर्ड कार्ड है वो इस मंथ का थीम एंड इस मंथ मुझे क्या क्या रिसीव हुआ उसके डिटेल्स है एंड इस मंथ की थीम है गाइस द कलर योर वे अक्टूबर फैब बैग द कलर योर वे। मतलब आप अपने इच्छा अनुसार अपने जो है पसंद से कोई भी कलर क्रिएट कीजिए बिकॉज इसमें आपको 10 लिपस्टिक रिसीव हो रही है। सो गाइस जो फर्स्ट प्रोडक्ट मुझे जो है रिसीव हुआ है वो है बॉली आयुर्वेदा मिरेकल मॉइस्चराइजर टोनिंग फेस क्रीम एंड ये है 20 ग्राम आपको प्रोडक्ट रिसीव हो रहा है इसमें एंड ये बहुत ही टाइनी है एंड मैंने इसका अभी तक पैकेजिंग भी नहीं खोला है। मैं इसको ओपन करती हूँ पहले कैसा जो है ये प्रोडक्ट है, पहले अपन देखते हैं। बहुत ही टाइनी है गाइस, बहुत ही टाइनी इसमें लिखा हुआ है एंड मुझे इसका देखना है। इसकी स्मेल बहुत ही अच्छी स्मेल है एंड ये फेस क्रीम है अच्छी। वाओ उसकी स्मेल बहुत ज्यादा अच्छी है, मुझे इसकी स्मेल बहुत ज्यादा अच्छी लगी है। सो गाइस ये फेस क्रीम एंड इसकी प्राइस है 875, वो भी सिर्फ 20 ग्राम के लिए। बहुत ही ज्यादा लग्जरियस क्रीम है गाइस। इतनी टाइनी जो है फेस क्रीम आपको मिल रही है उसकी प्राइस है 875। इसको बहुत ही बचा के यूज करना पड़ेगा मुझे बहुत ही बचा के। सो ये हमारा फर्स्ट प्रोडक्ट है जो मुझे रिसीव हुआ है सैंपल साइज एंड बहुत ही एक्सपेंसिव है एंड आई लव दिस। सो गाइस जो सेकंड प्रोडक्ट मुझे रिसीव हुआ है वो है द सोप कंपनी इंडिया एंड इसकी जो फ्लेवर है फ्रेग्रेंस फ्लेवर नहीं फ्रेग्रेंस वो है वैनिला हनी स्कल एंड ये ब्यूटी बार एंड दिस इज अ हैंड क्राफ्टेड लग्जरी सोप, मतलब ये हैंड क्राफ्टेड है। एंड एक और चीज इसकी है गाइस, ये है एक्सक्लूसिवली हैंड क्राफ्टेड फॉर फैब बैग। ये आपको फैब बैग में ही जो है रिसीव होने वाला है एंड दिस इज द सोप गाइस एंड वैनिला फ्लेवर में सोप। वैनिला फ्लेवर में आइसक्रीम ही मिलती थी मुझे लगता था, बट मुझे सोप मिला है एंड इस सोप को अपन चेक करते हैं पहले। ओ माय गॉड ये पूरी आइसक्रीम लग रही है मुझे, आप देखिए कितना अच्छा लग रहा है, ये पूरी आइसक्रीम जैसी लग रही है। इसकी फ्रेग्रेंस वाओ बहुत ही ज्यादा यम्मी फ्रेग्रेंस लग रही है, मतलब आप सोप यूज करते खाना नहीं है हमें। बहुत ही ज्यादा अच्छी लग रही है इस फ्रेग्रेंस, इसकी बहुत ही ज्यादा अच्छी है, मुझे पसंद आई है बहुत ज्यादा। सो गाइस ये हैंड क्राफ्टेड है, बहुत ही ज्यादा अच्छी है। इसमें जितने भी इंग्रेडिएंट्स है वो सारी इसमें ऑर्गेनिक चीजें मिलने वाली है। सो गाइस इसकी मैन्युफैक्चरिंग है जुलाई 2018 एंड इसे आप 18 मंथ्स तक यूज कर सकते हैं मैन्युफैक्चरिंग के बाद एंड इसकी प्राइस है 350 वैनिला सोप की एंड द सोप कंपनी इंडिया एंड आई लव दिस प्रोडक्ट गाइस। बहुत ही ज्यादा अच्छा है, हैंड क्राफ्टेड है तो आपकी स्किन के लिए बहुत ज्यादा अच्छा होगा एंड आई लव दिस। सो गाइस जो थर्ड प्रोडक्ट मुझे रिसीव हुआ है वो है वर्क एलिक्सियर एंड आई थिंक मैं सही प्रोनाउंस कर रही हूँ। ये हेयर ग्रोथ कंसंट्रेट एंड ये है 20 ml प्रोडक्ट आपको रिसीव हो रहा है
एंड ये फुल लीक हुआ है, मतलब बहुत ही ज़्यादा इसकी कंडीशन बहुत ज़्यादा ख़राब थी। मैंने इसको बहुत ही अच्छे से क्लीन किया है ताकि मेरे हैंड्स जो है गंदे ना हो। सो गाइस ये ऑयल जो है ये हेयर ग्रोथ के लिए है एंड ये है फुल ऑर्गेनिक एंड इसमें आपको कैसे यूज़ करना है इसे वो भी जो है मेंशन है। इसे आपको कोकोनट ऑयल में 10 to 12 ड्रॉप्स आपको यूज़ करना है, मिक्स करना है एंड उसको मिक्स कीजिए अच्छे से एंड अपने स्कैल्प पे मसाज कीजिए अच्छे से एंड ओवरनाइट उसको रखिए। उसके बाद आप मॉर्निंग में उसे वॉश कर लीजिए। सो ये हमें रिसीव हुआ है फ्रॉम त्वक एलिक्सियर एंड आई लव दिस प्रोडक्ट। सो गाइस इस 20 ml त्वक एलिक्सियर हेयर ग्रोथ कंसेंट्रेट का प्राइस है 400 एंड दिस इज द थर्ड प्रोडक्ट जो मुझे रिसीव हुआ है। ओके, अब हम आते हैं हमारे मेन टॉपिक पे जो कि हमें 10 लिपस्टिक रिसीव हुए हैं एंड अभी की आइटम 3 आइटम मुझे रिसीव हुए। तो हमें इस बैग में टोटल 4 प्रोडक्ट रिसीव हुए, बट 4 नहीं है ये। आपको 10 लिपस्टिक के साथ आपको ये 3 प्रोडक्ट गिनना है, तो टोटल आपको 13 प्रोडक्ट्स आपको रिसीव हो रहे हैं। सो गाइस दिस इज द लिपस्टिक सेट। ये आपको इस टाइप की लिपस्टिक जो है मिल रही है। इसका पैकेजिंग भी मुझे बहुत अच्छा लगा बिकॉज ये आ रहा है इस बॉक्स में एंड वाओ दिस लिपस्टिक, ओ माय गॉड। आपको एक चीज बताऊं, किसी भी लड़की को आई थिंक लिपस्टिक पसंद होगी। मुझे सबसे ज्यादा अच्छी लगती है, अगर मैं कोई मेकअप भी नहीं करूँ ना तो मुझे लिपस्टिक लगाना इतना अच्छा लगता है, इतना अच्छा लगता है, इतना अच्छा लगता है। मैं किसी को बोलूंगी कि मुझे जज मत करो कि लिपस्टिक इतना क्यों लगाती है। मैं ऑफिस भी जाती थी बोल्ड लिपस्टिक लगा के जाती थी बिकॉज मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता था कि मेरे बारे में कोई क्या बोल रहा है कि ऑफिस में लोग तुम न्यूड क्यों नहीं लगाती, न्यूड शेड क्यों नहीं लगाती हो, बिकॉज मुझे फर्क नहीं पड़ता यार, क्योंकि मेकअप में मुझे सिर्फ वही चीज़ अच्छी लगती थी। एंड लिपस्टिक की बात हो तो मैं कभी भी खरीदने में पीछे नहीं हूँ और कभी भी लगाने में पीछे नहीं हूँ। एंड ये लिपस्टिक सेट देखने के बाद मुझे ऐसा लग रहा है मैं मतलब गाना चालू कर दूंगी, इतना अच्छा लग रहा है मुझे। एंड इसके मैंने अभी तक पैकेजिंग भी नहीं चेक की बिकॉज इसकी पैकेजिंग बहुत अच्छी है। ये एक पर्टिकुलर लिपस्टिक आपको बहुत ही अच्छे से पैकिंग, मतलब इसकी पैकिंग अच्छी से है। मैंने अभी तक जो है चेक भी नहीं किया है। मैं आप लोगों के साथ जो है चेक करने वाली थी। मैंने सोचा कि एक बार मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँ, साथ साथ में मैं लिपस्टिक शेड जो है चेक करूंगी। एंड मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ, मुझे 10 लिपस्टिक रिसीव हुए हैं। एंड चलिए फिर अभी बात करते हैं इसके बारे में। सो गाइस ये है सिलेक्शन लास वेगस मिनी लिपस्टिक सेट एंड इसमें बॉक्स में आया था ये पूरा। एंड ये पूरा बॉक्स जो है 499 का है। आपको 10 लिपस्टिक 499 है इसकी MRP। एंड इसमें आपको नेट वेट है 13 ग्राम्स ईच लिपस्टिक की जो है वेट है। एंड मिनी लिपस्टिक है तो टाइनी साइज है, मैं आपको दिखाती हूँ। ये बहुत ही ज्यादा जो है टाइनी है एंड आप देख सकते हैं इसकी साइज मेरी रिंग फिंगर से इतनी छोटी है। एंड बट मेरे हिसाब से ये साइज एकदम परफेक्ट होती है एक लिपस्टिक के लिए। एंड इतनी सारी लिपस्टिक आप इजीली कैरी कर सकते हो। और फर्स्ट थिंग है, मैं कभी भी बाहर जाती हूँ तो अगर मैं जीन्स कैरी कर रही हूँ, अगर मैं जीन्स में जा रही हूँ तो मैं ज़्यादातर जो है वॉलेट या बैग लेके जाना नहीं अच्छा लगता मुझे। तो मुझे हमेशा यही रहता है कि मैं एक लिप बाम या लिपस्टिक अपनी जो है पॉकेट में लेके जाती हूँ हमेशा, ताकि मैं टचअप भी कर पाऊँ। सो ये लिपस्टिक साइज बहुत ही ज़्यादा अच्छी है। अगर आप कॉलेज गोइंग गर्ल्स है और आप चाहते हो कि मैं सिर्फ जेब में लेके चली जाऊँ लिपस्टिक, सो गाइस दिस इज द बेस्ट एंड परफेक्ट साइज फॉर जीन्स जो कैरी करते हैं एंड बैग नहीं कैरी करते हैं। सो ये बहुत ज्यादा अच्छा है, जैसे कि मैं हूँ एंड आई लव दिस लिपस्टिक। सो हम चेक करते हैं लिपस्टिक की साइज जो है मेन क्या है। एंड आप देख सकते हैं बहुत ही क्यूटी स्पाइसा लिपस्टिक है। एंड ये शेड बहुत ही प्यारा लग रहा है ना, बहुत ही प्यारा है। अगर न्यूड फैन है तो दिस लिपस्टिक ऑसम। न्यूड क्या, अगर आप लिपस्टिक फैन है तो इस मंथ का फैबैक जरूर लीजिए। मेरी तरफ से तो मैं खुल्ला बोल रही हूँ कि सच में लीजिए अगर आप लिपस्टिक फैन है। एंड मैं तो बिल्कुल नहीं रुक पाई, तो आप क्यों रुकोगे। एंड दिस इज द लिपस्टिक। अब देखते हैं इसको स्विचेस 10 लिपस्टिक एंड ईच एंड एवरी स्विचेस। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। सो गाइस ये लिपस्टिक कुछ ऐसी है एंड ये शेड नंबर 01 है। एंड इसका शेड अब चेक करते हैं। ये फुल रेड है, एकदम ब्लड रेड कलर है इसका। एंड इसका स्वेच, वाओ इट्स अमेजिंग कलर, एकदम ब्लड रेड। अगर आपको चाहिए तो ये बहुत ही ऑसम रेड है इसका। नेक्स्ट शेड है 02 एंड इसका शेड चेक करते हैं। ये एकदम बर्गंडी कलर है, मतलब बहुत ही अच्छा प्योर बर्गंडी कलर है ये। एंड ये भी बहुत ही प्यारा शेड है। इसके बाद है 06। ये शेड जो है गाइस ये थोड़ा ऑरेंजी है, बट ये फुल ऑरेंज कलर नहीं है। ये भी बहुत ही प्यारा शेड है। नेक्स्ट शेड है 07 एंड ये है फुल पिंकी कलर, एकदम पिंक कलर है, एकदम पिंक, फुल पिंक कलर है, लाइट पिंक।
नेक्स्ट शेड है 09 एंड ये है फुल ऑरेंज कलर, ये आपको पूरा ऑरेंज कलर मिल रहा है एंड ये भी बहुत ही प्यारा शेड है। इसके बाद है 08 एंड ये है थोड़ा सा जो है ब्राउनिश ऑरेंज है, मतलब एकदम ऑरेंज नहीं है बट ये थोड़ा सा आपको टिंट मिलेगा ऑरेंज का इसमें। दिस इज ऑसम कलर यार। उसके बाद है 010 एंड ये जो कलर है ये है प्लस रेड प्लस ऑरेंज, मतलब थोड़ा सा रेडिश ऑरेंज आपको मिल रहा है इसमें। एंड इसके बाद है 11, ये ब्राउन शेड है आपका, फुल ब्राउन शेड है। नेक्स्ट शेड है 16 एंड ये थोड़ा सा जो है चॉकलेटी कलर है, रेड टोन ज़्यादा है इसमें बट बहुत ही प्यारा शेड है ये भी एंड बहुत ही प्यारा है ये शेड भी एंड आई लव दिस। एंड ये शेड है आप देख लीजिए। इसके बाद है 19 शेड है एंड ये फुल न्यूड शेड है, मतलब न्यूड फैन हो तो बहुत ही प्यारा कलर है, बहुत ही ज़्यादा प्यारा शेड है, ये मुझे सबसे अच्छा लगा। एंड गाइज आप देख लीजिए ये सारे शेड्स बहुत ही सारे अच्छे अच्छे शेड्स हैं, मतलब चूज़ करो कौन सा अच्छा लग रहा है। वाओ गाइस आप देख सकते हैं कितने ज़्यादा जो है ऑसम शेड्स हैं एंड सारे शेड्स मुझे मिल गए हैं इस फैब बैग के थ्रू। आई एम हैप्पी, बहुत ज़्यादा अच्छा लगा मुझे। इस लिपस्टिक की बात करूँ ना गाइस तो इसकी कंसिस्टेंसी बहुत ज़्यादा क्रीमी है, ये फुल मैट नहीं है, ये थोड़ा सा जो है शाइनी है बट जब आप इसे पाउडर के साथ या किसी के साथ जो अप्लाई करके डैप करके लगाएंगे तो आपको फुल मैट फिनिश देने वाला है। इसमें आपको सारे शेड्स मिल जा रहे हैं, मैं आपको अच्छे से बता नहीं पाऊँ शायद बट आपको इसमें सारे शेड मिल रहे हैं, मतलब रेड में भी आपको शायद तक 2-3 शेड मिल रहा है, पिंक में भी आपको 2-3 शेड, ऑरेंज शेड एंड रेड एंड जो है ऑरेंज शेड मिक्स, न्यूड पिंक, बर्गंडी एंड ब्राउन, मतलब सारे के सारे जो कलर शायद आपको पसंद भी ना आए, जो आपका सपना हो कि मुझे ये शेड नहीं मिल पा रहा है। बहुत टाइम होता है हम लिपस्टिक सर्च करते हैं लेकिन हम मार्केट से कुछ लेके आते हैं, अपन लिप्स पे अप्लाई करते हैं तो कुछ और निकलता है। वैसा कुछ नहीं होने वाला है आपके साथ। जब आप इसे अप्लाई करोगे नहीं अच्छा लग रहा है तो कुछ और कलर मिक्स एंड मैच करके अपना खुद का कलर तैयार कर लो, बहुत ही ज़्यादा औसम है एंड आई एम हैप्पी। लिपस्टिक है एंड आप देख सकते हैं, मतलब आप देख सकते हैं मेरे एक ही हाथ में ये सारे के सारे आ जा रहे हैं एंड ये हर लड़की को खुश करने वाला है इस मंथ का फैब बैग। सो गाइस मैं आपको सच में रिकमेंड करूंगी इस मंथ का फैब बैग आप ज़रूर लीजिए। खुशी मेरे को जितनी हो रही मैं चाहती हूँ आप लोगों को भी हो एंड आई नो हर गर्ल्स को पसंद आने वाला है इस मंथ का फैब बैग। अगर आप लिपस्टिक लवर है तो, नहीं है तो अलग बात है बट हो तो ज़रूर लीजिए। सो बहुत ही ज़्यादा अच्छा ट्रैवल फ्रेंडली है एंड मैं बिल्कुल बोर नहीं होने वाली बिकॉज मुझे इतने सारे शेड मिल रहे हैं इसमें। सो गाइस ये था मेरा आज का अनबॉक्सिंग वीडियो फैब बैग अक्टूबर एडिशन। आई एम सो हैप्पी विद दिस अक्टूबर एडिशन। किसी भी लड़की को पसंद आएगा। मैं खुद पर्सनली बोल रही हूँ कि मैं इस जो है थम्स अप क्या दूँ, मतलब मैं खुद इतनी ज़्यादा खुश हूँ कि मैं इनको रेटिंग भी नहीं दे सकती 10 अप टू, मतलब मैं 100 दे सकती हूँ, मतलब इतनी ज़्यादा खुशी हो रही है मुझे एंड मैं इस लिपस्टिक से इतनी सेटिस्फाइड हूँ कि मुझे इस लिपस्टिक के सारे शेड पसंद आए हैं एंड इस लिपस्टिक में जितने शेड जो है इन लोगों ने चूज़ करके डाले हैं ना वो हर लड़की को पसंद आने वाले हैं एंड इस लिपस्टिक की कंसिस्टेंसी एंड जो स्मूथनिंग है वो सारी बहुत अच्छी एंड मुझे इसमें हेयर ग्रोथ सीरम मिला है जो मेरे हेयर के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा होने वाला है एंड मुझे क्रीम मिला है, फेस क्रीम जो भी मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आया है एंड सोप मुझे सबसे ज़्यादा पसंद आया है। सो मुझे इस मंथ का फैब बैग बहुत ज़्यादा अच्छा लगा एंड मैं आपको रिकमेंड करूँगी गाइस इस मंथ का फैब बैग ज़रूर आपको ऑर्डर करना चाहिए एंड मैं इसकी सारी डिटेल्स डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी, आप वहाँ से जाके इसकी परचेज कर सकते हैं। एंड मैं आप लोगों के लिए गुड न्यूज़ लेके आई हूँ इस मंथ। सो गाइज इस मंथ मैं करने वाली हूँ मेरा गिव अवे, फर्स्ट गिव अवे मेरे चैनल पे एंड उस गिव अवे में इस फैब बैग से रिलेटेड कुछ प्रोडक्ट्स जो है ऐड करने वाली हूँ एंड अगर आप वो गिव अवे मिस नहीं करना चाहते हैं, मैं बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हूँ मेरे गिव अवे के लिए बिकॉज ये मेरा फर्स्ट गिव अवे होगा। तो मैं कुछ प्रोडक्ट्स जो है मेरे गिव अवे में ऐड करूँगी और कुछ मेरी जो है चॉइसेस के ऊपर कुछ प्रोडक्ट्स ऐड करूँगी। सो अगर आप मिस नहीं करना चाहते हैं तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और लाइक कर दीजिए अगर आपको आज का वीडियो अच्छा लगा है। और अगर आप मेरे वीडियोस मिस नहीं करना चाहते और गिव अवे के जो है नोटिफिकेशन मिस नहीं करना चाहते हो तो जल्दी से बेल आइकन को हिट कर दीजिए ताकि आप मेरे वीडियोस मिस ना करो एंड थैंक यू फॉर वॉचिंग गाइस, बाय बाय, टेक केयर।